अस्सलाम वालेकुम। ये ब्राउनिंग का रिपीटर है। ये मतलब स्लाइटली चला हुआ है बिल्कुल। इसमें कोई 10-12 कारतूस फायर किए हैं। तो अभी आपको इसकी जो है अंदर वाली कंडीशन भी दिखाते हैं। ये बॉक्स है इसका। यहाँ से ये इसका इसमें था लिटरेचर इसका। इसके अंदर है एक बुक है जिसमें इसका सारा खोलने का और मतलब मैकेनिकलिज्म जो इसका है वो है सारा। ये इसकी वारंटी थी और ये गोल्ड फ्यूजन मॉडल है। ये इसका सारा है। ये एक दो दुकानों में है और इसके अलावा ये पार्ट्स हैं इसके साथ बेल्ट वगैरह लगाने के लिए। और बाकी जो हैं ये की है चोक्स चेंज करने के लिए। ये हैं बाकी चीज़ें। ये है बेल्ट लगाने के लिए। ये एक्स्ट्रा इसके साथ हैं जो पार्ट्स। इसके बाद है जी ये ट्रिगर लॉक है इसका। स्पेशल लॉक है ट्रिगर लॉक। ये ट्रिगर इसका इसके लॉक हो जाता है। ये और मेरा ख्याल किसी मॉडल में किसी में नहीं आता, किसी रिपीटर में। तो ये हो गया। ये ऐसे इसको लगा के तो ये इसकी की है। यहाँ से की करके इसको तो निकाल लेते हैं। फिर यहाँ से मतलब लोड करके भी रख लें। बच्चे कोई भी शख्स इसको फायर नहीं कर सकेगा जितनी देर ये इसके ट्रिगर से ये लॉक नहीं उतरेगा। और बाकी ये इसकी कंडीशन है। ये ऑयल के ये बिल्कुल ब्रांड न्यू है। 10/10 कंडीशन है। ये है इसमें फंक्शन। यहाँ से इसको ऐसे कर लें तो मैगज़ीन लॉक हो जाती है इसकी और डायरेक्ट इधर से आप कारतूस इसमें डाल के फायर कर सकते हैं। और दूसरा एक और में इसमें ऑप्शन के स्पीडी फंक्शन है। अगर आपने इसको लॉक करके इसको बुलेट मार के इधर रखेंगे कारतूस वो ऑटोमेटिक वो खींच लेगा, आगे चैम्बर में चला जाएगा और रेडी फॉर फायर होगा। ठीक है जी। ये फ्यूजन इवॉल्व इसका है मॉडल। ठीक है। ये लॉक है ट्रिगर लॉक। और हाँ ये इसकी जो बैरल है ये 28 इंच है। ये है इसकी बैरल। ये बैरल है इसकी 28 इंच। मीडियम मेड इन बेल्जियम है। इसकी बैरल 28 इंच है और एक है इसके साथ एक्सटर्नल चोक। इससे बैरल जो है ना वो 30 इंच हो जाती है। ये लग के इधर ये आगे 2 इंच इसके इन्वेक्टर चोक्स हैं। इससे बैरल 30 इंच हो जाती है। इसके अलावा इसके साथ हैं ये 3 चोक्स इसमें हैं और एक अंदर बैरल के लगी हुई है। 4 चोक्स वो हैं और 5वीं ये है एक्सटर्नल चोक। ठीक है जी। और इसके साथ जनाब ये इसका जेन्युइन जो ऑयल है वो यूज़ किया हुआ है। कुछ पड़ा है अभी। ये ब्राउनिंग का है ओरिजिनल जेन्युइन साथ आया था। ठीक हो गया। और ये चोक्स फुल चोक है। ये 3 स्टार है। ये फुल है। वो दूसरी सिलेंडर इम्प्रूव सिलेंडर है। ये इम्प्रूव मॉडिफाइड सिलेंडर है। मॉडिफाइड है। ये फुल है। और अंदर जो लगी है वो है मतलब 2 स्टार है वो। और एक ये इसके साथ एक रीडियम इसकी जो साइड्स हैं रीडियम है। ये इसके साथ आई थी। एक इसके साथ आई थी। एक मैंने इधर से परचेज़ की थी ताकि कोई गड़बड़ हो तो मतलब अगर चेंज करनी हो या कलर चेंज करना हो या वैसे ख़राब हो जाए तो उसके लिए। ये मेड इन बेल्जियम है। इसकी जो प्राइस है वो है 4,65,000। ठीक है। तो
बाकी इस्तेमाल बहुत कम हुआ है, ये स्लाइटली चला है। तो ये इसका है जेन्युइन नंबर, ये है लाइसेंस पे जो है मतलब कंपनी की तरफ से ये था, ये कहीं से कोई इसका नहीं किया हुआ टेम्पर।